आज मैं आपको बताऊंगा सोमोकोल्ड टैबलेट के बारे में, इसका यूज, डोज, साइड इफेक्ट, प्राइस। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी कंपोजिशन के बारे में। सोमोकोल्ड टैबलेट में 30 mg कैफीन, 25 mg डिफेनहाइड्रामाइन, 500 mg पैरासीटामोल और 5 mg फेनिलेफ्रिन होता है एक टैबलेट में, जिसका 10 टैबलेट का जो प्राइस है वह लगभग 45 रुपये में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो अगर किसी व्यक्ति को नज़ला, जुकाम, साथ ही बुखार भी है तो उनके लिए यह टैबलेट बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब हम बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो 18 साल से ऊपर इस टैबलेट को एक टैबलेट दिन में 3 बार ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।